दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि बॉलीवुड की फिल्में बिना कॉमेडी के अधूरी मानी जाती हैं। अगर फिल्मों में जरा से भी कॉमेडी हो तो फिल्म देखने का मजा अलग होता है। पर कॉमेडी करना सबके बस की बात नहीं होती। लेकिन हमारे बॉलीवुड के कुछ ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने कॉमेडी में अलग ही महारत हासिल की है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए उन अभिनेताओं के बेटों की जानकारी लाए हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 5, नाना पाटेकर। नाना पाटेकर हिंदी और मराठी फिल्मों के अभिनेता हैं। इन्होंने फिल्मों में अपने प्रदर्शन से दर्शकों के दिलों पर छाप छोड़ी है और इनके अभिनय के सभी कायल हैं। ये बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपने डायलॉग को बोलने के स्टाइल को लेकर काफी फेमस है। अगर बात करें इनकी बेटे की, तो इन्होंने नीलकांति पाटेकर से 1978 में शादी की। शादी के बाद मल्हार पाटेकर का जन्म हुआ। लेकिन आपको बता दें कि अपने पापा की तरह ये काफी साधारण है, जो लाइमलाइट से दूर रहते हैं। अगर बात करें इन दोनों के रिश्ते की, तो दोनों दोस्त की तरह रहते हैं, जैसा कि इनकी तस्वीरों में देख पा रहे हैं। नंबर 4, गोविंदा। गोविंदा भारतीय फिल्मों के अभिनेता और पूर्व राजनेता हैं। इन्होंने कई कॉमेडी एक्शन फिल्मों में काम किया और बॉलीवुड में अलग पहचान बनाई। अगर बात करें इनके निजी जीवन की, तो इन्होंने 1987 में सुनीता आहूजा से शादी की। शादी के बाद यशवर्धन आहूजा का जन्म हुआ। ये भी अपने पापा की तरह एक स्टार बनना चाहते हैं, लेकिन अभी इनकी उम्र कम है और जल्दी फिल्मों में डेब्यू करेंगे। अगर बात करें इनके लुक्स की, तो लुक्स के मामले में ये अपने पापा से भी ज्यादा हैंडसम है, जैसा कि इनकी तस्वीर में देख पा रहे हैं। नंबर 3, जॉनी लीवर। जॉनी लीवर कॉमेडी के बादशाह हैं और इन्होंने अपने दमदार अभिनय से लोगों को खूब हंसाया और लोगों से इन्होंने काफी सराहना हासिल की। अगर बात करें इनके निजी जीवन की, तो इन्होंने सुजाता लीवर से शादी की। शादी के कुछ सालों बाद जेसी लीवर का जन्म हुआ। इनके बेटे भी एक अभिनेता है और ये अपने पापा के जितने फेमस तो नहीं है। अभी कुछ समय पहले ये कैंसर से जंग जीत कर आए। अगर बात करें इनके लुक्स की, तो दिखने में काफी स्टाइलिश और हैंडसम है, जैसा कि इनकी तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं। नंबर 2, परेश रावल। दोस्तों, आपने हेरा फेरी फिल्म तो देखी होगी। इस फिल्म में बाबूराव गणपत राव आप्टे का किरदार तो आपको याद ही होगा, जिसने लोगों को बड़ा हंसाया था। इस फिल्म के कॉमेडी सीन दर्शकों को आज भी याद आते हैं और हंसी छूट जाती है। लेकिन बात करें इनके बेटे की, तो इनके भी 2 बेटे हैं, आदित्य रावल और अनिरुद्ध रावल। इनके दोनों बेटे बड़े काबिल हैं। इनके बड़े बेटे ने सलमान खान की फिल्म में अलग ही जलवा बिखेरा था और इनके छोटे बेटे अनिरुद्ध फिल्मों में जल्दी डेब्यू करेंगे। लेकिन अगर बात करें इनके लुक्स की, तो लुक के मामले में कई अभिनेताओं को पीछे छोड़ते हुए दिखते हैं। नंबर 1, लक्ष्मीकांत बेर्डे। दोस्तों, बॉलीवुड की सुपर डुपर हिट फिल्म हम आपके हैं कौन तो आपने जरूर देखी होगी। इस फिल्म में इन्होंने दर्शकों को खूब हंसाया। दर्शक आज भी इस फिल्म के लिए इन्हें याद करते हैं, लेकिन अफसोस ये हमारे बीच अब नहीं है। लेकिन अगर बात करें इनके बेटे की, तो इनका नाम अभिनय बेर्डे है। ये भी एक अभिनेता है। इन्होंने कई फिल्मों में काम किया है। अगर बात करें इनके लुक्स की, तो लुक्स के मामले में काफी हैंडसम और स्टाइलिश हैं। ये सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं, अपनी फोटो शेयर करते रहते हैं। तो दोस्तों, इन 5 अभिनेताओं में किसकी कॉमेडी और टाइमिंग आपको ज्यादा पसंद है? उस अभिनेता का नाम हमें बताइए आप। और बॉलीवुड से जुड़ी और भी बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप।